दोस्तों ये Redmi 12 5G मोबाइल है, 6128 में रहने वाला है और इसकी कंडीशन बिल्कुल न्यू है, विथ चार्जर के साथ मिलेगा। और इसका बिल्कुल सील्ड पैक फ़ोन है, कभी रिपेयर कभी खुला नहीं है। और ये सिर्फ इसका बैक ग्लास क्रैक है, बाकी सील्ड फ़ोन है और बिल्कुल न्यू कंडीशन में रहने वाला है। जिसको ज़रूरत हो वो इस नंबर पे कांटेक्ट करें और अगली अपडेट के लिए अगले नेक्स्ट वीडियो का वेट करें। और प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करें इस चैनल को, प्लीज़ शेयर का वो करें और वीडियो नेक्स्ट आपको अगली मिल जाएगी।